Students, so we are reading lesson 9, The Bond of Love by Kenneth Anderson from your book Beehive. So we have read how a baby bear was brought home by author and presented to his wife, who became very much delighted to have a baby bear and named it as Bruno. And Bruno became quite familiar with the family members and children of tenants, and how accidentally one day he consumed barium carbonate, a poison kept in the library of author, and was taken to the veterinary doctor by the author. Now reading further, out came his medical books and a feverish reference to index began. What poison did you say, sir? Barium carbonate? तो डॉक्टर एकदम से एक्शन में आ जाता है, अपनी मेडिकल बुक्स में ढूंढने लगता है जल्दी जल्दी कि बेरियम कार्बोनेट जो पॉइजन है, इसकी एंटीडोट, इसका ट्रीटमेंट क्या हो सकता है। ठीक है, तो एंड अ फीवरिश रेफरेंस, फीवरिश मतलब अ स्टेट ऑफ रेस्टलेस एक्साइटमेंट। ओके, क्योंकि उसको भी उसकी जान बचानी थी बियर की। सो अ फीवरिश रेफरेंस टू इंडेक्स बिगेन। इंडेक्स क्या होता है? लिस्ट ऑफ कंटेंट। हर बुक के शुरू में लिस्ट ऑफ कंटेंट होती है, तो उस इंडेक्स में से वो ढूंढना शुरू करता है और एक बार फिर से नरेटर से पूछता है कि व्हाट पॉइजन डिड यू से सर? बेरियम कार्बोनेट। यस। बी ए बेरियम सॉल्ट्स। बेरियम कार्बोनेट। तो इस तरह वो उसको ढूंढता है। बेरियम कार्बोनेट, सिम्टम्स, पैरालिसिस, ट्रीटमेंट, इंजेक्शंस ऑफ, जस्ट अ मिनट सर। तो ये सारी चीज वो उसमें रीड कर लेता है, उसमें सर्च कर लेता है। सर, आई विल ब्रिंग माई सिरिंज एंड द मेडिसिन। जब उसको पता चल जाता है कि उसको क्या ट्रीटमेंट देनी है, कौन सी मेडिसिन देनी है, कौन सा इंजेक्शन देना है, तो वो उसको बोलता है कि मैं अभी सिरिंज और मेडिसिन लेके आता हूँ। अ डैश बैक टू द कार, ब्रूनो स्टिल फ्लाउंडरिंग अबाउट ऑन हिज स्टम्प्स। तो डैश मतलब टू गो हरिडली, ओके, टू रन हरिडली, तो जल्दी से वो कार की तरफ भागा जाता है। नरेटर, ब्रूनो स्टिल फ्लाउंडरिंग अबाउट ऑन हिज स्टम्प्स। फ्लाउंडरिंग मतलब स्ट्रगलिंग टू मूव, क्योंकि उसको पैरालिसिस का अटैक हुआ था, तो इसलिए वो मूव करने के लिए स्ट्रगल कर रहा था। ऑन हिज स्टम्प्स, अपनी टांगों के बल पे, बट क्लियरली वीकनिंग रैपिडली, पर बहुत जल्दी देख रहे थे कि उसकी जो हालत है वो खराब हो रही थी, वो वीक हो रहा था और ज्यादा। सम वॉमिटिंग्स, हैवी ब्रीदिंग, वॉमिटिंग हो रही थी, हैवी ब्रीदिंग उसकी हो रही थी, ब्रीद मुश्किल से कर पा रहा था। विद हीविंग फ्लैंक्स, जब हम मुश्किल से ब्रीद कर पाते हैं तो हमारे साइड्स भी फूलते नजर आते हैं, क्योंकि हम मुश्किल से सांस ले रहे होते हैं। ठीक है, फ्लैंक्स मतलब साइड्स, द एरिया बिटवीन रिब्स एंड हिप्स, एंड गेपिंग माउथ, और खुला मुंह। ओके, तो ये कंडीशन थी उस समय ब्रूनो की। होल्ड हिम एवरीबडी, इन गोज द हाइपोडर्मिक। तो वो बोलता है कि साथ में उसके असिस्टेंट भी होंगे कि बियर को अच्छी तरह पकड़ो, और साथ में हाइपोडर्मिक क्या होता है? सिरिंज होती है, इंजेक्शन दैट इज इंजेक्टेड अंडर द स्किन। ओके, तो उसको जो इंजेक्शन है उसको लगाया जाता है। ब्रूनो स्क्वील्स, ही क्राइज, 10 cc ऑफ द अनदर एंटीडोट एंटर्स द सिस्टम। 10 cc मेजरमेंट। ओके, तो 10 क्यूबिक सेंटीमीटर उस मेडिसिन का, जो कि उसको, जो कि एंटीडोट थी, जो कि पॉइजन के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करेगी, तो वो उसके बॉडी के अंदर डाला जाता है। एंटर्स सिस्टम विदाउट अ ड्रॉप बीइंग वेस्टेड। ओके, सो 10 मिनट्स लेटर कंडीशन अनचेंज। 10 मिनट में तो कोई फर्क नहीं पड़ा। अनदर 10 cc इंजेक्टेड, फिर से एक और इंजेक्शन लगाया गया 10 cc का। 10 मिनट्स लेटर ब्रीदिंग लेस स्टरटोरस, तो 10 मिनट के बाद जो उसकी ब्रीदिंग जो ज्यादा हाफ रहा था वो अब कम हो गई थी, नॉइजी ब्रीदिंग अब कम हो गई थी। ब्रूनो कैन मूव हिज आर्म्स एंड लेग्स अ लिटिल, ऑल्दो ही कैन नॉट स्टैंड येट। तो अब वो अपनी, हाँ, बाहें और टांगे कुछ मूव कर पा रहा था, पर वो अभी भी खड़े नहीं हो पा रहा था। 30 मिनट्स लेटर ब्रूनो गेट्स अप एंड हैज ए ग्रेट फीड, बट 30 मिनट्स के बाद वो उठ खड़ा हुआ और उसने अपना अच्छी तरह खाया पिया। ही लुक्स एट अस डिसडेनफुली, तो वो उनकी तरफ
नफरत से देख रहा था, इन ए मैनर ऑफ कंटेम्प्ट देख रहा था कि उसको उसको इंजेक्शंस क्यों लगाए, एज मच एज टू से व्हाट इज बेरियम कार्बोनेट टू अ बिग ब्लैक बियर लाइक मी। हाँ, ब्रूनो इज स्टिल ईटिंग, मतलब वो ऐसे देख रहा था कि क्या तुम लोग कर रहे थे मेरे साथ, और क्या इतने बड़े बियर को 10 cc का इंजेक्शन क्या करेगा, या व्हाट अ बेरियम कार्बोनेट टू अ ब्लैक बियर लाइक मी। तो बेरियम कार्बोनेट मेरा क्या बिगाड़ सकता है, मैं इतना बड़ा बियर हूँ। ठीक है, तो इस तरह उनको वो देख रहा था, इस तरह की जैसे वो लुक दे रहा होता है। एंड ब्रूनो इज स्टिल ईटिंग, और अब वो खूब खा पी रहा है। अब एक और इंसिडेंट सुनाता है नरेटर उसकी। अनदर टाइम ही फाउंड नियरली 1 gallon ऑफ ओल्ड इंजन ऑयल विच आई हैड ड्रेन्ड फ्रॉम द सम्प ऑफ द स्टुडबैकर एंड was कीपिंग एज ए वेपन अगेंस्ट द इनरोड्स ऑफ टर्माइट्स। तो एक बार उसने अबाउट 1 gallon, अगेन यूनिट ऑफ मेजरमेंट, तो इंजन ऑयल का उसने जो था वो निगल गया था, विच आई हैड ड्रेन्ड फ्रॉम द सम्प ऑफ स्टुडबेकर। तो उसने अपनी जो एक ओल्ड अमेरिकन कार थी उसमें से उसने ये थोड़ा सा निकाल के रखा था इंजन ऑयल। तो किस लिए रखा था उसने, एज अ कीपिंग एज अ वेपन अगेंस्ट द इनरोड्स ऑफ टर्माइट्स, ताकि जो दीमक आता है घर में उसको मारने के लिए ये काम आता था। ठीक है, बट वो इसने फिर से वो पी लिया। ही प्रॉम्प्टली ड्रैंक द लॉट, तो जितना रखा हुआ था पूरा गैलोन वो पूरा का पूरा पी लिया। प्रॉम्प्टली मीन्स एट वंस, क्विकली। बट इट हैड नो इल इफेक्ट्स वट एवर, बट उसका कोई उस पर इल इफेक्ट नहीं हुआ, बच गया इस बार। द मंथ्स रोल्ड ऑन, तो ऐसे टाइम निकलता गया। ब्रूनो हैड ग्रोन मेनी टाइम्स द साइज ही वॉज व्हेन ही केम, अब पहले से काफी वो बड़ा हो गया था। ही हैड इक्वल द अल्सेशंस इन हाइट, जो अल्सेशन डॉग्स थे उसके घर पे उनके बराबर उसकी हाइट हो गई थी। एंड हैड इवन आउट ग्रोन दैम, और उनसे ज्यादा बड़ा लगता था। बट वॉज जस्ट एज स्वीट, पर स्वीट उतना ही था। जस्ट एज मिस्चीवियस, उतना ही शरारती। जस्ट एज प्लेफुल, और खूब खेलता था, इंजॉय करता था। एंड ही वॉज वेरी फॉन्ड ऑफ अस ऑल, सब हम सबसे बहुत प्यार करता था। अबव ऑल ही लव्ड माई वाइफ, और सबसे ज्यादा प्यार वो नरेटर की वाइफ को करता था। एंड शी लव्ड हिम टू। शी हैड चेंज्ड हिज नेम फ्रॉम ब्रूनो टू बाबा, अ हिंदुस्तानी वर्ड सिग्निफाइंग स्मॉल बॉय। तो वो उसको प्यार से बाबा बोलती थी, जो हिंदुस्तानी वर्ड है। ठीक है, तो उसको छोटे बच्चे को बोला जाता है बाबा। एंड ही कुड डू अ फ्यू ट्रिक्स टू, अब तो वो कुछ ट्रिक्स करने लगा था। जैसे कि हम घर में छोटे बच्चों को जो नया नया थोड़ा सा बड़ा हुआ है या थोड़ा सा बोलने लगा है उसको हम बातें सिखाते हैं, ऐसे ही इसको सिखाई जाती थी। और ये ट्रिक्स करता था। एट द कमांड बाबा रेसल और बाबा बॉक्स, जब उसको कमांड दी जाती थी, ऑर्डर दी जाती थी, बाबा रेसल, रेसलिंग करो या बॉक्सिंग करो, he vigorously, he forcefully tackled anyone who came forward for a rough and tumble. Rough and tumble means to fight. तो उसके सामने जो ऐसे नकली फाइट करने के लिए आता था वो बड़े फोर्सफुली उसको टैकल करता था। जब भी उसको कमांड दिया जाता था कि बाबा रेसल, बाबा बॉक्स, सो गिव हिम अ स्टिक एंड से बाबा होल्ड गन, उसको स्टिक पकड़ा देते थे और उसको कमांड करते थे बाबा होल्ड गन, तो वो स्टिक को एज ए गन होल्ड करता था। एंड ही पॉइंटेड द स्टिक एट यू, तो वो स्टिक आप पे पॉइंट करेगा जैसे कि वो गन चला रहा होता है। आस्क हिम बाबा वेयर इज द बेबी, अगर उसको पूछा जाता बाबा आप बेबी कहाँ पे है, एंड ही इमीडिएटली प्रोड्यूस्ड एंड क्रेडल्ड affectionately a stump of wood which he had carefully concealed in his straw bed। तो जब उससे पूछा जाता वेयर इज बेबी, तो वो फटाफट जाता था और क्या लेके आता था, अ स्टम्प ऑफ वुड। ओके, एक विकेट जैसे एक वुड की थी, वो अपने पास रखी हुई थी। अफेक्शनेटली उसको प्यार से अपने पास रखता है। क्रेडल्ड मीन्स जेंटली एंड प्रोटेक्टिवली, तो वो दिखाता है जैसे एक छोटे बेबी को हम प्यार से पकड़ते हैं। विच ही हैड केयरफुली कंसील्ड इन हिज स्ट्रॉ बेड, जो कि अपने वो स्ट्रॉ बेड पे उसको उसने कंसील करके छुपा के रखता था बहुत ध्यान से। जब उसको पूछा जाता था तुम्हारा बेबी कहाँ है, तो फटाफट वो उसको लेके आता था। ठीक है, बट बिकॉज ऑफ द टेनेंट्स चिल्ड्रन पुअर ब्रूनो और बाबा हैड टू बी केप्ट चेन्ड मोस्ट ऑफ द टाइम।
बट टेनेंट के बच्चे थे छोटे, इसलिए उसको बेचारे को, बाबा को चेन से बांध के रखना पड़ता था। देन माई सन एंड आई एडवाइज्ड माई वाइफ एंड फ्रेंड्स एडवाइज्ड हर टू गिव बाबा टू द जू एट मैसूर। तब उसके उस सन ने और उसने खुद उसकी वाइफ को एडवाइस किया, इवन फ्रेंड्स ने भी एडवाइस करा उसको, उसकी वाइफ को, कि ये बाबा बड़ा हो गया है, इसको मैसूर में जू में भेज देना चाहिए। ही वॉज गेटिंग टू बिग टू कीप एट होम। इतने बड़े बियर को घर में रखना अच्छी बात नहीं है, सेफ भी नहीं लगता, जैसे टेनेंट्स के बच्चे थे। आफ्टर सम वीक्स ऑफ सच एडवाइसेस शी एट लास्ट कंसेंटेड। तो बहुत से लोगों ने जब उसको बोला तो एंड में वो मान गई। कंसेंटेड मीन्स टू एग्री। सो हेस्टिली एंड बिफोर शी कुड चेंज हर माइंड, जल्दी जल्दी में, इससे पहले कि वो अपना माइंड ना कहीं चेंज कर ले, अ लेटर वॉज रिटन टू द क्यूरेटर ऑफ द जू। क्यूरेटर मतलब इंचार्ज ऑफ द जू। डिड ही वॉन्ट टेम बियर फॉर हिज कलेक्शन? क्या उसको अपने जू में एक पालतू बियर चाहिए? He replied yes. The zoo sent a cage from Mysore in a lorry. तो एक गाड़ी में एक केज भेजा गया जू की तरफ से, मैसूर से, a distance of 87 miles, and the Baba was packed off. We all मिस्ड हिम ग्रेटली। तो सब उसको घर में मिस करते थे जब उसको जू में भेज दिया गया। बट इन ए सेंस वी वर रिलीव्ड, बट एक तरह से हम रिलीव्ड भी थे। माई वाइफ वॉज इनकंसोलेबल, बट उसकी वाइफ को हम कंसोल नहीं वो लोग कर पा रहे थे, उसको काम नहीं कर पा रहे थे, वो बहुत उसको मिस करती थी। शी वेप्ट एंड फ्रेटेड, वो बहुत रोती थी और गुस्सा होती थी, अपसेट हो जाती थी। फॉर द फर्स्ट फ्यू डेज शी वुड नॉट ईट अ थिंग, कुछ दिन तो उसने खाना ही नहीं खाया। देन शी रॉट ए नंबर ऑफ लेटर्स टू द क्यूरेटर, फिर जू के इंचार्ज को लेटर्स लिखती थी। हाउ वॉज बाबा? बैक केम द रिप्लाइज, वेल बट फ्रेटिंग, ही रिफ्यूजेस फूड टू। तो जवाब में क्या आता था कि ठीक है, बट वो कई बार गुस्सा हो जाता है, अपसेट हो जाता है और खाना भी नहीं खा रहा था।